हेलो फ्रेंड्स, सेकंड में आपका स्वागत है और मैं अनस अंसारी। फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक ग्राफिक कार्ड की अनबॉक्सिंग एंड क्विक रिव्यू। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बॉक्स की अगर फ्रंट की बात करें तो यहाँ पर आपको MSI लिखा हुआ मिल जाता है और यहाँ पर आपको इंपोर्ट एक्सपर्ट की एक चिट मिल जाती है जिस पर यहाँ पर प्राइस भी लिखा हुआ है, जिसमें यहाँ पर प्राइस कैमरे में दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर 24,000 इसकी प्राइस दी गई है। और सेकंड में आपको यहाँ पर ग्राफिक कार्ड की एक इमेज मिल जाती है और इसके अलावा यहाँ पर GeForce GTX 1050 Ti मॉडल नंबर है और गेमिंग एक्स का एक ग्राफिक कार्ड है। इसके अलावा आपको यहाँ पर 4GB DDR5 रैम मिल जाती है, DirectX 12 मिल जाता है और PCIe 3.0 मिल जाता है। गेम रेडी ड्राइवर्स, DirectX 12 और गेम वर्क्स। बैक की अगर बात करें तो यहाँ पर आपको इसमें कस्टम LED लाइटिंग मिल जाती है, प्ले हार्ड स्टे साइलेंट मिल जाता है और इसके अलावा आपको गेमिंग ऐप मिल जाती है जो आपके PC और मोबाइल दोनों के लिए अलग अलग मिल जाती है आपको। इसके अलावा आप इसकी बाकी सिस्टम रिक्वायरमेंट जो है आप यहाँ पर वीडियो पॉज करके देख सकते हैं। इसके अलावा GPU GeForce GTX 1050 Ti ये मॉडल नंबर है आपका और 4GB DDR5 और मेमोरी बस इसका है आपका 128 बिट। आउटपुट दिया गया है डिस्प्ले पोर्ट HDMI DL DVI और D3। अब करते हैं इसको अनबॉक्स। तो चलिए अनबॉक्स करते हैं इसको अनबॉक्स। यहाँ पर आपको MSI लिखा हुआ मिल जाता है और इसे करते हैं ओपन। तो इसे ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर एक थैंक्स फॉर चूजिंग MSI प्रोडक्ट और निकालते हैं इसमें हमें क्या क्या कंटेंट मिलता है। और इसमें हमें मिल जाता है ग्राफिक कार्ड, इसे भी रखते हैं अभी साइड में। इसके अलावा इसमें और कोई कंटेंट नहीं मिलता। तो हम देखते हैं अपने ऊपर वाले बॉक्स में इसमें हमें यहाँ पर क्या मिल जाता है। तो इसे करते हैं ओपन। इसमें भी बॉक्स में बाकी और कुछ नहीं मिलता। और अगर देखें यहाँ की बात करें तो इसमें आपको मिल जाती है ड्राइवर की CD, इसे रखते हैं अभी साइड में। ये मिल जाता है आपको लकी द ड्रैगन कंप्यूटर वर्कशॉप का, आपको इसमें एक कार्ड मिल जाता है। कॉमिक टाइप में यहाँ पर बताया गया है कि ग्राफिक कार्ड को कैसे असेंबल करना है, इसे भी रखते हैं अभी साइड में। और बाकी आपको इसमें ये यूज़र गाइड मिल जाती है, इसमें अलग अलग लैंग्वेज में आपको दी गई है, इसे भी साइड रखते हैं। और थर्ड नंबर पर यहाँ पर आपको चिट मिल जाती है और यहाँ पर आपको बारकोड मिल जाते हैं जिसे आप एप्लीकेशन निकाल सकते हैं। इसे कंट्रोल करने के लिए अपने PC में कैसे कंट्रोल करेंगे, पढ़ते हैं आप अपने मेन कंटेंट की तरफ। सबसे पहले ऊपर की तरफ आपको यहाँ पर MSI की ब्रांडिंग मिल जाती है और इसके अलावा आपको यहाँ पर हीट सिंक मिल जाती है जिससे आपका ग्राफिक कार्ड ज़्यादा हीट नहीं होता। और इसके अलावा यहाँ पर आपको पावर स्लॉट अलग से मिल जाता है, इसमें आप अलग से पावर देने की ज़रूरत होती है इस ग्राफिक कार्ड में, जिससे आपके मदरबोर्ड पर भी ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता। इस ग्राफिक कार्ड में आपको हीटिंग प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं होने वाली क्योंकि इसमें आपको डुअल फैन मिल जाते हैं यहाँ पर। इसके अलावा इसमें आपको 3 तरह के पोर्ट मिल जाते हैं जिसमें आपका D पोर्ट है, HDMI पोर्ट और इसके अलावा आपको इसमें DVI D पोर्ट मिल जाता है। डिज़ाइनिंग की अगर बात करें इसमें आपको काफ़ी कूल डिज़ाइन इसका आपको मिल जाता है देखने के लिए कि गेमिंग के लिए एकदम बेस्ट ऑफ बेस्ट ग्राफिक कार्ड ये है। तो ये हो गया आपका GTX 1050 Ti ग्राफिक कार्ड। और अब करते हैं इसको अपने PC में असेंबल और देखते हैं कैसा इसमें गेमिंग परफॉर्मेंस हमें मिलता है। तो चलिए देखते हैं भाई। ओके।
Raisby! Raisby! My buggy's just over here. Follow me. Come. No more time! Stop hiding! Let's get this over! Oh, God! They're killing us!